Good morning, children. I am your teacher from Kindergarten Public School. Today we will do English. This is your English book, English for Juniors. Open your book, page number 7. Students, आज हम पेज नंबर 7 पर साउंड ऑफ वॉवल ई रीड करेंगे. बाद में फिर हम इसे राइट भी करेंगे. पहले हम रीड करेंगे. ओके, लुक एंड रीड अलाउड. आपने पिक्चर देखनी है, उसके बाद उसका नेम रीड करना है. फर्स्ट क्या है ये? हैन, पेन, पेट, नेट, बेड, रेड, टी, पी, वेल, बेल, मेन, येन, टेन, डेन, जेन. ये तो ई एन के थे, अब आगे ई जी के हैं. बैग, एग, लेग, पैग, नेग. ओके स्टूडेंट्स, आपने इतना पार्ट ये आपने रीड करना है और लर्न करना है. ओके, नेक्स्ट है हमारा साउंड ऑफ वॉवल ई के. ये कुछ वर्ड मैंने मिक्स किए हैं जिनमें ई एन वाले भी हैं, ई आर के भी हैं, ई ऑल, ई डबल एल के, ये सब मिक्स हैं. इनमें 3 लेटर वर्ड्स भी हैं और 4 लेटर वर्ड्स भी हैं. तो आपने इसे अपनी नोटबुक में राइट करना है, जिसमें आप पहले भी राइट कर रहे हो. ओके स्टूडेंट्स, ये वर्ड है, ये आपने राइट करने हैं. ओके, so this is your homework. Parents, help your child to do this homework. Thank you very much. Have a nice day. Stay home. Stay safe.